हेलो अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल जॉय विद जुनैद के साथ आप लोगों को बहुत खुश आमदीद कहता हूँ। मैं गाड़ी से बाहर निकल के वीडियो बना रहा हूँ। गर्मी बहुत है इसलिए मैं बाहर निकल के बना रहा हूँ वीडियो। अच्छा जी, एक भाई ने कमेंट किया है कि भाई मेरे गाड़ी के दरवाज़ों से बहुत आवाज़ आती है। ठीक है, तो उसके 3-4 सिंपल हल हैं, मैं आपको बता दूँगा। ठीक है, मेरी गाड़ी में से तो आवाज़ नहीं आती है, मगर मैं आपको बता दूंगा तरीक़ाकार, क्योंकि मेरी गाड़ी के दरवाजे ठीक हैं तो मैं अब उसको ख़राब तो नहीं कर सकता। तो लिहाजा मैं बता देता हूँ कि गाड़ी के डोर में से अगर आवाज़ आती है तो आपको क्या करना चाहिए। तो जल्दी से मैं आपको बताता हूँ। तो मेरे भाइयों, मैंने ये गाड़ी का दरवाज़ा खोल लिया और आपने देखा कोई भी गाड़ी में से आवाज़ नहीं आ रही। ठीक है जी, ये आपके सामने। ठीक है जी, मैं दोबारा खोलता हूँ। ठीक है, अब बात आ गई है गाड़ी के डोर में से आवाज़। अगर आपकी गाड़ी के डोर में से आवाज़ आ रही है तो आपने इन जगहों पे लगाना है क्या, क्या लगाना है भाई, मुझे भूल गया है। ऐसा भी होता है वीडियो में भाइयों, जहन काम नहीं करता फिर। हाँ, सच याद आ गया, ग्रीस लगानी है। ग्रीस लगानी है, ठीक है, मेरे पास तो ग्रीस भी है और WD-40 भी पड़ा हुआ है। हाँ जी, तो देखिए जी, WD-40 मेरे पास हाथ में पड़ा हुआ है। ठीक है जी, तो आपने इन जगहों पे, यानी ये जो इसके जो वॉल लगे हुए हैं, ठीक है, हुक्स लगे हुए हैं, ठीक है, इन कुंडों में आपने लगाना है या तो ये WD-40 को इस तरह लगाना है। अभी तो WD मेरे पास ख़त्म है, मगर मैं तो इसमें WD-40 डालता हूँ। ठीक है, या फिर आपने डालना है इन जगहों पे ग्रीस। इस जगह पे कोई कुंडे नहीं हैं। ठीक है, इस जगह पे आपने यहाँ पे देख लेना है, ये देखें जी, ये नज़र आ रहा है आपको, ये इस जगह पे भी आपने हल्का सा लगा देना है। मगर मेन पॉइंट्स ये हैं, इस जगह पे लगाएं और इस जगह पे लगाएं। ठीक है जी, तो ग्रीस यहाँ पे भी लगाएं, यहाँ पे भी लगाएं, ताकि ये आवाज़ ग्रीस से बंद हो जाएगी। तो मेरे भाइयों, इस जगह पे आपने ग्रीस लगा लेनी है, यानी चारों दरवाज़ों में आपने इस जगह पे ग्रीस लगा लेनी है। वैसे तो गर्मी में आपने अगर लगाया भी होगा तो वो जाम नहीं होता, क्योंकि गर्मी में नरम ही रहता है। मगर आप इसको अच्छे से पहले कपड़े से साफ़ करें। कपड़े से साफ़ करके इस जगह पे ग्रीस लगा लेनी है। ठीक है, एक तो ये हो गया। एक जो दूसरा दरवाज़ों में जो आवाज़ आती है वो इस वजह से भी आती है, मैं आपको बताता हूँ। देखिए जी, मेरी गाड़ी में ये रबड़स लगती हैं। ठीक है, ये रबड़ आपकी ऐसे उतर जाती है। ठीक है, ये जब आप रबड़ लगाते हैं, जैसे देखें ये 2 रबड़ें मेरी गाड़ी की गिरी हुई हैं। ठीक है जी, तो मैं इस जगह पे भी रबड़ लगाऊंगा। ठीक है, मैं बाज़ार से नहीं ले आऊँगा, मगर अदरवाइज़ मैं आपको तरीका बताता हूँ। ये देखें, ये रबड़ ऐसे लग जाती है। जब ये 1 2 3 4 यानी ये चारों जब लग जाती हैं, ठीक है, तो इससे आपकी गाड़ी जो है आवाज़ नहीं करती। ठीक है जी, दूसरी बात ये, सॉरी, तीसरी बात ये, जैसे अब ये मैंने लगा दिया, ठीक है, ये अब वापस लगा दिया मैंने। ठीक है, तो यहाँ पे भी लग गया। ये बाज़ार में मिल जाती है रबड़, मेरा ख्याल है गालिबन 30 रुपए की रबड़ है कि 15 रुपए 20 रुपए की रबड़ है। ये आप 4-5 दाने ले लें, या अगर सब में नहीं लगा हुआ, चारों मतलब दरवाज़ों में नहीं लगा हुआ, तो आप अपने हिसाब को देख लें और आप सारे लगा लें। ठीक है, तो आपके ये जो गाड़ी में से, जो दरवाज़ों में से आवाज़ें आती हैं, ये बंद हो जाएंगी। ठीक है जी, और एक ये चीज़ है, जब ये आपकी रबड़, ठीक है, ये आपकी रबड़ जो है आपकी अगर सही तरीके से फिट है तो तब भी आपकी आवाज़ नहीं आएगी। और अगर इस तरह निकली हुई है, अगर आपने देखा हो, अगर ये कहीं से निकल भी रही हो, इस पर मैंने वीडियो बनाई हुई है, मगर अगर ये रबड़ अगर निकली भी हुई है तो उसको तरीके से अपनी जगह पे बिठा लीजिए। सॉरी, आज ये कैमरा बड़ा फोकस नहीं कर रहा। तो जी, मैं आपको बता रहा हूँ कि ये रबड़ें जो हैं आप अपनी देख लें, हो सकता है ये रबड़ घिस चुकी हो, ख़राब हो गई हो, तो ये रबड़ें चेंज कर लेंगे तो आपको ये फ़ायदा हो जाएगा कि दरवाज़ों में से आवाज़ें आना बंद हो जाएंगी। तो होपफुली ये आपको पसंद आ गया होगा। जैसे अब ये देखें जी, मैंने बंद किया, तो ये देखें जी, मैंने दरवाज़ा आपके सामने बंद किया है। ठीक है जी, जैसे मैंने ये खोला है तो इसमें देखें ये आवाज़ इस तरह नहीं आती। तो ये रबड़ों को आपने चेंज करना है, इस रबड़ों को भी आपने चेंज करना है। तो मेरे भाइयों, रबड़ों को आपने चेंज करना है। और ऐसा भी होता है कि लॉक बंद हो जाए और चाबी अंदर रह जाए, तो फिर ये मसला भी होता है वीडियो बनाने में, दरवाज़ा गाड़ी लॉक हो गई है, अब लिहाजा मुझे घर जाके दूसरी चाबी लानी पड़ेगी। अच्छा जी, तो मैं चाबी ले आया हूँ और चाबी मैंने खोल ली है। तो ये चीज़ है, मैंने आपको बता दी है। ठीक है जी, आज ज़रा वीडियो मेरी फोकस नहीं आ रही, थोड़ा सा कटिंग मटिंग करेंगे। अच्छा जी, तो आपने देख लिया इन जगहों पे रबड़ें लगती हैं, जैसे वो 2 लगी हुई हैं, मैं इधर लगा लूँगा इंशाल्लाह रबड़। मैंने आपको बता दिया, इसका भी बता दिया मैंने, इसका भी बता दिया, और मैंने आपको इस रबड़ का भी बता दिया। इन रबड़ों को ज़रा देख लें, ये ख़राब हो जाती हैं, घिस जाती हैं, तो तभी भी दरवाज़ों से आवाज़ें आती हैं।
ठीक है। तो बाकी मेरी गाड़ी में तो अल्हम्दुलिल्लाह कोई आवाज़ नहीं आ रही, क्योंकि मैंने हर चीज़ परफेक्ट रखी हुई है। ये रबड़े घूम गई हैं तो ये मैं बाज़ार से ला के लगा लूँगा वापस, ठीक है। तो होपफुली आपको पसंद आई होगी ये वीडियो मेरी, ठीक है जी। जिस भाई ने मुझे बोला था कि दरवाज़ों में से आवाज़ें आती हैं, क्यों आती हैं, तो मैंने आपको बता दिया। ये दोबारा खोलता हूँ। अभी देखें पीछे वाले का साउंड चेक करें, ये देखें जी, पीछे वाले का साउंड चेक करें। ये मैंने पीछे खोला, देखें, ये देखें, ये देखें जी, देखें कोई भी साउंड नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह, परफेक्टली बंद होता है। तो थैंक यू सो मच, अपना बहुत ख्याल रखें। होपफुली आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। जिस भाई के लिए बनाई है उनको ये सारी नॉलेज मिल गई होगी इंशाल्लाह। और जॉय विद जुनैद को सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच, अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।